वेलकम बैक टू इन्फिनिटी गैजेट। आज हम लोग ने एक पीसी बिल्ड किया 74,000 का जो पीसी बिल्ड किया घाटकोपर का शिपिंग है। हम लोग ने जो इसमें प्रोसेसर यूज किया Ryzen 5 7600X प्रोसेसर यूज किया, जिसमें हम लोग ने मदरबोर्ड यूज किया Gigabyte B650M गेमिंग वाईफाई वाला मदरबोर्ड यूज किया, जिसमें हम लोग ने रैम यूज किया है 16GB XPG लेंसर 5600 मेगाहर्ट्ज का रैम यूज किया, जिसमें हम लोग ने SSD यूज किया क्रूशल P3 Gen 4 1TB NVMe यूज किया है, जिसमें हम लोग ने ग्राफिक कार्ड यूज किया Gigabyte RTX 4060 का 8GB का ग्राफिक कार्ड यूज किया, जिसमें हम लोग ने पावर सप्लाई यूज किया 650 वाट 80 प्लस गोल्ड पावर सप्लाई यूज किया। इसके साथ में हम लोगों ने कूलर कॉम्प्लीमेंट्री दिया हुआ है। इसमें हम लोगों ने कैबिनेट यूज किया एंटी स्पोर्ट का 4 फैन ARGB कैबिनेट यूज किया है। पूरे पीसी बिल्ड के कॉस्ट है 74,000। अगर आपको भी इसी तरह से पीसी बिल्ड कराना तो कांटेक्ट कर सकते हो इन्फिनिटी गैजेट मुंबई। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कांटेक्ट डिटेल्स तो सारे मिल जाएंगे।